32 पर नॉट आउट है शाकिब सलीम, राजा मेहरवानी 10 पर रन आउट हुए और साबिर आलूवालिया आए हैं। समीर कोचर भी आज कुछ ज्यादा काम नहीं कर, 5 ओवर में ये रन बने हैं 56, अभी 5 ओवर का खेल और बाकी है। फिर से फ्लाइटेड गेंद तेज, शाकिब इससे पूरी लय में दिखाई दे रहे हैं, फील्डर पीछे थे लेकिन एक रन से नहीं रोक पाए। साबिर आए हैं नए बल्लेबाज, पिछले 2 ओवर में रन आए नहीं है और अच्छी गेंदबाजी देखने को मिली है। फिर से थोड़ा शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद था, कट करना चाहते थे क्योंकि थोड़ा सा स्पिन भी हुआ था। इस बार सिंगल लेने में सक्षम होंगे, काफी इंतजार करना पड़ा था इस सिंगल के लिए, उनको असमंजस में फंसाए रखा था। पिच की गहराई इस्तेमाल करना ये भी एक अलग कला है। मैं सुहास विद, मेरे साथ मनोज जी। क्या इनिंग्स खेली है साकिब ने, जब मैं टॉस पे गया था तो साकिब वहां पे बहुत देर से घूर रहे थे पिच को और अपने आप से बातें कर रहे थे, शायद यही बातें कर रहे थे कि आज बहुत रन बनाने हैं। इस पर शॉट देखिए करारा और दर्शक दीर्घा में जा गिरेगी, गेंद ढूंढ लीजिएगा अगर वक्त हो तो। इस मैच का 3rd छक्का, पहले हैप्पी हैप्पी 6 आता हुआ 83, रीप्ले में देखिए जरा, कोई हाफ मेजर्स है ही नहीं, पूरी तरीके से झोंक देते हैं अपने आप को इस शॉट पे और ऐसे शुरुआत की ही तो दरकार थी साकिब के बल्ले से। ये आसान विकेट है नहीं, यहां बैटिंग करना आसान नहीं, फिर भी जिस तरीके के शॉट्स जड़े इन्होंने, आत्मविश्वास में कोई कमी नहीं नजर आई मनोज जी। जी हाँ, छोर संभाला हुआ है, तेज गति से रन बना रहे हैं, 15 गेंदों में 39 रन बनाए हैं। से विद इन स्टंप्स गेंद थी लेकिन दूर धकेला किसी तरीके से, छोर बदला है। डग आउट मुंबई हीरोज का, सर क्या ये सुपरस्टिशन मानेंगे आप, क्या ये अंधविश्वास है कि आप अपनी जगह से ना ही लें? वहां शरद केलकर ने बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया था, अब वापस आके बैठ जाएं। इसमें ऊंचाई है लंबाई नहीं, वहां पर है फील्डर और लपक लेके कैच, जिस कैच की थी दरकार वो आती हुई। सिद्धू तो चढ़ रहे हैं उनपे, चढ़ गए हैं, तमिल में से उप्पू मोटे कहते हैं, केरला में भी कुछ ऐसा ही, लेकिन क्या सेलिब्रेशन रही है। 83 रिप्ले में भी देखिए ये कैच और उसके बाद सेलिब्रेशन, फैंटास्टिक कैच, उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि अब भोज बढ़ जाएगा सेलिब्रेशन के वक्त। शबीर अलवालिया लौटेंगे मात्र 2 बनाकर 65 पर 3।
Hello, I have Freddie with me from Mumbai Heroes. We've been standing here for the last six balls and something has changed there at the scoreboard. Yes, yes, last six balls have been very exciting. You know, one wicket and some sixes, and unfortunately we lost a wicket. But yeah, it's a game, right? So absolutely. And there's, I mean, are you guys all ready for all the pressure that's going to come from here? Because it's the home ground of the opportunity. Actually, look at the beautiful audience. I mean, you know, from the first match to the third match, this is our third match, and the audience, the number of audience has only grown exponentially. So glad to be here. I mean, beautiful stadium. As a cricketer, as a child, you know, always wanted to be a cricketer and play on the grounds like this. And I'm glad I'm playing after all these years, thanks to CCL and Mumbai Heroes, you know. So, but amazing audience. I mean, I think Kerala should be under pressure because of so much of support. Yeah. But they're coming after you because this is a very crucial match for them. So they must be like going all guns. Well, I like how you said they're coming after us. But I must like to add that we are like extremely fast and tase, how we call it. And it's difficult to chase us. So, yeah. Oh, nice. That's some confidence over there. Absolutely. Absolutely. After the last match, we were carrying up the momentum. And it's been great. You know, I mean, like the energy in the team is absolutely very vibrant and we are pretty much in sync and just want to carry that on and see how it goes. You guys have been practicing back in Bombay? Pretty much, yeah. So we practice about, I would say, 4 to 5 days a week. So we've been in good touch. You know, we started practicing since January. So yeah, almost 2 months, mid-March. So yeah, we look good in the practice and I think we're performing well on the ground as well. It's all about playing together. Chalo saath khele. That's what A23 says. All the very best, Freddy. And back to the comms. ये थे कॉफी जिन्होंने बात की खिलाड़ी मुंबई हीरोज के अच्छे जश्न के साथ उन्होंने बात बताई अपने विचार रखे और एक खेल भावना का परिचय दिया. अपूर्वा नए बल्लेबाज आए हैं. अपूर्वा लाखिया जो कि तेज तर्राट पारी खेलने के लिए जाने जाते हैं, जैसी कद काठी है वैसी बड़े बड़े शॉट भी लगाते हैं. आते ही बैट पटका है दूर और ये लीजिए बाउंड्री आ गई. इसी बात की मैं चर्चा भी कर रहा था, ताकत के साथ ज़्यादा शॉट खेलते हैं और इस समय लग रहा था गेंद ये मिडिल हुआ नहीं है. और आप देखें पूरी ताकत झोंक दी थी शॉट के पीछे और फील्डर जरूर मौजूद थे लेकिन इतनी तेज गति से गेंद ट्रैवल की कि मौका ही नहीं मिला. पहला तेज से पूरा किया, इस बार गेंद दूसरे रन के लिए भी चले गए और आसानी से दूसरा रन. क्या अपील होती हुई, क्या तीसरे अंपायर की तरफ जाएंगे, मैच रेफरी की तरफ जाएंगे? नहीं, अंपायर का मानना पूरी तरह सुरक्षित है. सतहत्तर पर पहुंच गया, दो गेंदों में 6 रन बनाए हैं. ऐसा लगा था कि दिशा में थोड़ी सी चूके थे लेकिन साइजू के पास वहां पर क्षेत्र रक्षण भी मौजूद. अब यहां पर गियर बदल सकती है. साकिब आ चुके हैं स्ट्राइक पर. हाँ, काफी यंगस्टर्स आए हैं आज देखने के लिए इस मैच को. दोनों खेमों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें, ये सीसीएल है और क्रिकेट के प्रति जो प्यार है वो बढ़ता रहे बस. अब साकिब बड़ी शॉट लगाने की फिराक में वैसे भी रहते हैं. यहां पर एलिवेशन नहीं मिली और कैच देखिए लाजवाब. संतुलन भी बनाए रखना था, जगह भी बनाई रखनी थी. कवर किया उस डिस्टेंस को इतने बढ़िया तरीके से, विवेक नहीं चूके. साइजू को मिली अपनी पहली सफलता और लौट रहे हैं वापस एक अच्छी इनिंग्स खेलकर साकिब. जानते थे एलिवेशन में कमी थी, ड्रैग किया था अपने आप को वहां, फील्डर ने निगाहें हटाई नहीं थी उस गेंद से
और जब क्राउड इतनी रंग बिरंगी हो तो फिर गेंद को स्पॉट करना भी मुश्किल रहता है। 41 रन मात्र 18 गेंदों में साकिब सलीम के लिए, 78 पर 4। शरद आए हैं नए बल्लेबाज और सातवां ओवर चल रहा है, 4 विकेट गिर गए मुंबई के, 78 पर 4 विकेट गिरे हैं। और जितनी तारीफ की जाए, अच्छे कैचेस आज यहां पर पकड़े हैं केरला स्ट्राइकर्स ने। शरद केलकर आए हैं, ये भी बड़े शॉट्स खेलने के लिए जाने आते हैं और जाने ही नहीं जाते, मानते भी हैं। और बेहतरीन छक्का मारा है, मैदान से काफी दूर जाकर यह गेंद गिरी है, दोनों हाथ ऊपर हैं। ओवर की आखिरी गेंद पर यह छक्का लगा है, 7 गेंदों में 7 ओवर में 84, 4 विकेट के नुकसान पर। बिल्कुल गेंद के पीछे आए और सीधे बल्ले से ठीक अंपायर के ऊपर से शॉट खेला और देखें स्टैंड पे जाकर यह गेंद गिरी है।